वह किसी उम्मीद से मेरी ओर मुड़ा था, लेकिन घबराकर भय नहीं, मैं उसे देखकर भौंक पड़ा। ज्यादातर कुत्ते पागल नहीं होते, ना ही ज्यादातर जानवर हमलावर, ज्यादातर आदमी डाकू नहीं होते, ना ही ज्यादातर जेबों में चाकू। खतरनाक तो दो चार ही होते हैं लाखों में, लेकिन उनका आतंक चौंकता रहता है हमारी आंखों में। मैंने जिसे पागल समझकर दुत्कार दिया था, वह मेरे बच्चे को ढूंढ रहा था जिसने उसे प्यार दिया था।